एक्सपीरियंस बहुत खतरनाक है भाई। डर लग रहा है बहुत ज्यादा, मतलब इतनी डर लग रही है कि जिंदगी में पहले कभी नहीं डरे थे। बहुत ज्यादा डर लग रहा है भाई। देखते ये कितनी ऊंचाई है पोखरी। देखना वो भाई कितना ऊपर चढ़ के काम, देखना एक भाई काम कर रहा है यहाँ पे। अबे यार इनको बताओ, इनके डर ही नहीं है इनको बिल्कुल। बंद हो गया। चलिए चलते हैं। Don't forget to subscribe. Hey, काका। अरे चलो, कुछ नहीं है। उधर का दिख ही नहीं रहा है कुछ भी। बाबू बेटा अरे बहुत ज्यादा। अरे यार खुला है यार, ये तो खुला है, मैं ध्यान नहीं दिया था। वाओ, ये देखो ना यार क्या नज़ारा का, ये देख सकते हैं दोस्तों क्या नज़ारा है यार। वाह तरीके की सूरज देखिए ना रे। वाओ वाओ बहुत ज्यादा नीचे आ गया यार। यहाँ पे देख सकते हैं यार कितने नीचे आ गए। अरे यार वीडियो बना ले तो बार बार थोड़ी आना होता है। कहाँ से आ रहे हो? हम सानंद से अंकलेश्वर। वही तो पीछे करके बनाओ। शीशा बंद हो जाता है यार आगे। एक्सपीरियंस बहुत खतरनाक है भाई। डर लग रहा है बहुत ज्यादा, मतलब इतनी डर लगी है कि जिंदगी में पहले कभी नहीं डरे थे। बहुत ज्यादा डर लग रहा है भाई। इतनी ऊंचाई पे पहली बार आए हैं। तो ये कितनी ऊंचाई है बहुत ही। ये आसमान को छूने वाली ऊंचाई है। अरे इधर है, उतना दूर है वो। दिखे नहीं है, कहाँ है वो बादल।